हेलो दोस्तों, नमस्कार। ड्रीम कैंपस में आपका स्वागत है। मैं हूं शिवजीत सिंह। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे वोल्केनो के बारे में। देखिए, ये बहुत छोटा टॉपिक है क्योंकि ये आता नहीं है। ठीक है, अपने यहाँ इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं है, इसलिए बहुत छोटा टॉपिक है। ज़्यादातर ये ज्योग्राफी ऑप्शनल में डायरेक्ट पूछता है इसके काजेज और इम्पैक्ट्स, तो हम उसको वर्ड के रेफरेंस में लेके हम उसको दिखाते हैं। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे अपने यहाँ कहाँ वोल्केनो आते हैं या फिर कौन कौन से नाम हैं। ठीक है, ये मेरा ब्रीफ परिचय है, आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Volcano is a vent in the earth crust that lets out hot lava, gases, rocks, volcanic ash and stream from the magma chamber underneath the earth surface। ठीक है, मतलब ये कि ये एक वेंट होता है। वेंट का मतलब एक ऐसे पाइप टाइप का होता है जिसको हम वोल्केनो बोलते हैं। और इससे क्या निकलता है? ऐश निकलते हैं, रॉक्स निकलती हैं, गैसेस निकलती हैं, स्ट्रीम्स निकलती हैं। ठीक है, कहाँ से आते हैं ये सब? नीचे आप जानते ही होंगे कि एक मैग्मा चैम्बर होता है हमारे यहाँ, जिसको हम एस्थेनोस्फीयर भी बोलते हैं। एस्थेनोस्फीयर बोलते हैं। एस्थेनोस्फीयर में एक मैग्मा चैम्बर है जिसमें ये सब चीज़ें भरी हुई हैं। ठीक है, वहाँ से ये सब चीज़ें निकलती हैं और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, इस चीज़ को हम बोलते हैं वोल्केनो। हालांकि देखिए, एक होता है वोल्केनो और दूसरा होता है वोल्केनिसिटी। वोल्केनिसिटी, वोल्केनिसिटी। ठीक है, वोल्केनो होता है जो ये निकल रहा है, इसको हम वोल्केनो बोलते हैं। जो ये वेंट है, जो ये पाइप है, ठीक है, इसको हम वोल्केनो बोलते हैं। लेकिन जो वोल्केनिसिटी होती है, ये पूरा एक प्रोसेस होता है। राइट, ये प्रोसेस है कहाँ से लेके मैग्मा नीचे से आ रहा है और ये बाहर तक निकलने के पूरे प्रोसेस को, इवन इसमें जो मैग्मा बन रहा है, जो मेल्ट हो रहा है यहाँ पे, इस पूरे प्रोसेस को अगर हम एक साथ कंसीडर करें तो इसको हम बोलते हैं वल्केनिसिटी। राइट, और अगर ये कंटिन्यू, मतलब रेगुलरली कुछ साल के अंतर पे, कुछ महीनों के अंतर पे कंटिन्यू अगर ये निकल रहा है तो इसको हम बोलते हैं एक्टिव वोल्केनो। ठीक है, दूसरा होता है कि डॉर्मेंट वोल्केनो। ठीक है, डॉर्मेंट वोल्केनो, इसको ऐसे वोल्केनोज को बोलते हैं जो काफ़ी दिन से, बहुत दिन से, मतलब कि 200 साल से 400 साल से इसमें एक्टिविटी नहीं हुई है, मतलब ये इरप्ट नहीं हुआ है। राइट, तो ऐसे वोल्केनोज को हम बोलते हैं डॉर्मेंट, जो कि 200-400 साल से नहीं इरप्ट हुए हैं, लेकिन देयर विल बी चांसेस। ठीक है, चांस है वहाँ इरप्ट होने का, तो उसको हम बोलते हैं डॉर्मेंट। और एक और होता है जिसको हम बोलते हैं एक्सटिंक्ट। ठीक है, एक्सटिंक्ट वोल्केनो उसको बोलते हैं जिसमें हज़ारों साल से कोई वोल्केनिक एक्टिविटी नहीं देखी गई है और आगे के टाइम पे भी कोई चांस नहीं है कि यहाँ पे आएगा। ठीक है, एज फार एज इंडिया इज कंसर्न्ड, इंडिया में उतना ज़्यादा वोल्केनो का नहीं है। केवल अंडमान एंड निकोबार में एक ऐसा है, नारकोंडम, सॉरी बैरन, जो कि एक्टिव है और सारे एक्सटिंक्ट हैं। ठीक है, तो एक बार ही देख लेते हैं। देखिए, बैरन आइलैंड है कहाँ पे? अंडमान एंड निकोबार पे, ये है एक्टिव। ठीक है, मतलब ये कि इसमें चांसेज हैं कि ये इरप्ट होगा। लास्ट टाइम ये 2017 में इरप्ट हुआ था। ठीक है, 2017 में यहाँ से कुछ फ्लो स्टार्ट हो गया था। ठीक है, उसके बाद देखिए नारकोंडम एक है, ये भी अंडमान एंड निकोबार में ही है, लेकिन ये डॉर्मेंट है। डॉर्मेंट नहीं, एक्सटिंक्ट है। ठीक है, एक्सटिंक्ट है। ठीक, और उसके बाद एक और है बारातंग करके, ये भी अंडमान निकोबार में है, जो कि एक्सटिंक्ट है। ठीक है, मतलब कभी इसमें कोई साइन ऐसा नहीं है कि ये फ्यूचर में इरप्ट करेगा। ठीक, दूसरा है डेक्कन ट्रैप, महाराष्ट्र में, ये भी जो है एक्सटिंक्ट है पूरी तरह से। ठीक है, और उसके बाद एक दिनोदार हिल्स है गुजरात में और धोसी हिल्स है हरियाणा में। ये सारे के सारे क्या हैं? एक्सटिंक्ट हैं। तो इसमें देखिए, आप जैसे वोल्केनो वाला चैप्टर है तो इसको हम ज्योग्राफी जब हम कर रहे होंगे, तो ठीक है, ज्योग्राफी आप जब पढ़ेंगे तो ज्योग्राफी में ये अच्छे से पढ़ेंगे इसके बारे में। पूरा प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बेस पे इसको पूरा एक्सप्लेन किया जाएगा। ठीक है, अगर हम काजेज ऑफ वोल्केनो की बात करें तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट काज है वही कि प्लेट्स जो हैं वो मूव कर रही हैं, और वो जब मूव करती हैं तो बीच बीच में कहीं ना कहीं वीकर सेक्शन छोड़ के जाती हैं। ठीक है, अपने अर्थ क्रस्ट पे वीकर सेक्शन हो जाता है, वीक हो जाता है कुछ अर्थ क्रस्ट, जहाँ से चूँकि नीचे मैग्मा भरा हुआ है तो ये बाहर आके इरप्ट करता है। दूसरा चीज़ ये है कि जब प्लेट्स मूव करती हैं, जब कन्वर्जेंस होता है तो एक प्लेट दूसरे प्लेट के ऊपर चढ़ती है। ठीक है, ये जाती है नीचे तो ये आती है इधर। ठीक, तो यहाँ पे क्या होता है कि लगभग कुछ नीचे जाने के बाद यहाँ पे टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाता है कि ये मेल्ट करना शुरू कर देती हैं। ठीक है, जब मेल्ट करती हैं तो यहाँ से एक प्रेशर भी लगता है, और प्रेशर इस तरह से बाहर निकलता है तो ये एक वेंट बना के ये बाहर, ये ऐश वैश को, सब गैसेस को बाहर निकालने लगती हैं। ठीक है, तो ये काजेज है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो जो बेसिक काज है वो है जियोमॉर्फोलॉजिक। ठीक है, जियोमॉर्फोलॉजिक काज है इसका।
वोल्केनो का। ठीक है, देखिए इसके अगर हम डिजास्टर मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ें तो वोल्केनो में हमको कुछ ज़्यादा नहीं है, खासकर इंडिया के लिए। ठीक है, तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक एंड शेयर दिस चैनल एंड सब्सक्राइब, सब्सक्रिप्शन इज मस्ट। थैंक यू वेरी मच।